सेठ सुदर्शन गाथा। धन्य धन्य है सेठ सुदर्शन अद्भुत शील व्रतधारी, जिनकी पावन दृढ़ता से कुटिला नारी विहारी। कि रोज महल में बैठे दासी ने आए बताया, तब मित्र बहुत घबराए, इस क्षण ही तुम्हें बुलाया। कुछ छल को समझ न पाए थे सरल परिणति धारी, वैसे ही दौड़े पहुँचे पर वहाँ थी लीला न्यारी। जो सेठ गए थे अंदर दरवाजा बंद सुकीना, आसक्ति भरी नारी ने निर्लज प्रदर्शन कीना। वह मित्र गया था बाहर, कपिला ने चाल विचारी, हो सेठ रूप पर मोहित उसने थी की तैयारी। फंस गए धर्म संकट में तब सेठ विचार सुकीना, इससे तो मरण भला है, निज सील बिना क्या जीना। तब हंसे बचन यूं बोले बेअनेकांति के धारी, मैं तो हूँ अरे नपुंसक तूने पहले न विचारी। तत्क्षण ही घृणा भाविकल हट गई स्वयं ही पतिता। तब सेठ सहज घर आए लेकर अपनी पावनता। पुरुषार्थ शील धारी का नहीं हो कदापि विकारी, नई धर्म मार्ग से च्युत हो रहते ज्ञानी अविकारी। हो भव्य समझना यूं ही आत्मा में शांति अनंता, पर ज्ञाता दृष्टा ही है नहीं होवे पर का करता। आत्मन अभिभूतो चेतो छोड़ो भ्रांति दुखकारी, कर तत् विकल्प न लाओ तब सुख पाहो अविकारी। एक रोज बसंत उत्सव में जाते थे सब नर नारी, अभिहारानी भी जावे कपिला भी जाए बिचारी। तब रथ में आती देखी सुत गोद लिए एक नारी, अभिहारानी ने पूछा किसके सुत सुंदर प्यारी। दासी ने तुरंत बताया जो सेठ सुदर्शन नामी, उनके ही है सुत नारी। सुन कर कपिला मुस्कानी, है सेठ नपुंसक कैसे फिर वह नारी सुतधारी। हंस कर रानी तभी बोली धनी सेठ शील व्रतधारी। चाहा था उन्हें फसाना ठग गई स्वयं ही तू तो, मूर्खा तू समझ न पाई तत्काल सेठ युक्ति को। मैं तो मूर्ख ही ठहरी बोली झुंझला कर बेचारी, बस में करके दिखलाओ तुम रूप बोधि बलधारी। रानी बातों में आई बुद्धि विवेक विसरानी, दूती को लालच देकर तब सेठ मिलन की ठानी। धर्मात्मा सेठ सुदर्शन धरि नगन दशा अविकारी, मरि घट में ध्यान लगाते 14 निज धीरज धारी।
दूती ने जाल बिछाया, नर मूर्ति तुरंत बनवाई, कंधे पर रखी कर उसी को मेलों के द्वारे आई। यों द्वारपाल ने रोका, दूती ने मूर्ति गिरा दी, व्रत टूट गया रानी का, तू ही सजा दिलाऊं भारी। यो द्वारपाल बसी की ना, तभी उठा सेठ को लाई, बैठाया जाहे पलंग पर, रानी अति ही हर्षाई। भारी चेष्टाएं कीनी, यो रात गुजर गई सारी, पर ध्यान मगन थे सृष्टि, उपसर्ग समझ अति भारी। ध्रुव का अवलंबन जिनके, विचलित नहीं होते जग में, उपसर्ग परिश्रय आवे, पर सतत बड़े शिव मग में। है आत्मज्ञान की महिमा, हो अद्भुत समता धारी, उनकी गरिमा वर्णन में, इंद्रों की बुद्धि हारी। जब विफल स्वयं में हो जाना, रानी ने षड्यंत्र रचाया, बिखरा कर वस्त्राभूषण, तब उसने शोर मचाया। तक्षण सभी दौड़े आए, नप क्रोध किया अति भारी, कुछ न्याय अन्याय न जाना, सूली की सजा सुना दी। सूली के तख्ते पर थे बैठे बेधर्म धुरंधर, किंचित घबराहट नाही, डूबे समिता के अंदर। तब नभ से पुष्प बरसते, सिंहासन रच गया भारी, इंद्रादि की स्तुति करते, जय जय बोले नर नारी। चंपापुरी धन्य हुई थी, अरुबर दत्त यश पाया, जिनके सुत सेठ सुदर्शन यह चमत्कार दिखलाया। पिछले पाले के भव में, श्रद्धा जिन धर्म की धारी, फिर श्रेष्ठी श्रुति हो करियो, महिमा पाई सुखकारी। चरणों में नत हो भूपति, पछताते क्षमा कराते, तब सेठ सुदर्शन बोले, हम दीक्षा ले बन जाते। नहीं दोषी किसी का कुछ भी, कर्मों की लीला न्यारी, कर्मों का नाश करेंगे, निर्ग्रंथि दशाधर प्यारी। उत्तम सुयोग पाकर भी, मैं समय न व्यर्थ गमाऊंगा, भोगों के दुख बहु पाए, अब इनमें नहीं फंसाऊं। नश्वर असरण जग भर में, शुद्धात्म ही सुखकारी, निज में ही तृप्ति पाऊं, संकल्प जगा हितकारी। मुनि हो तप करते करते, पटना नगरी में आए, उपसर्ग वहां भी भारी, पर किंचित नहीं चिगाए। फिर शुक्ल ध्यान के द्वारा, कर्मों की धूल उड़ा दी,
प्रभु पौष शुक्ल पंचमी को निर्वाण गए सुखकारी। है निमित्त अकिंचित करी, किंचित नहीं सुख दुख दाता। निज की सम्यक दृढ़ता से मिटती है सर्व असाता। प्रभु यही भावना मेरी, तुम सा पुरुषार्थ सुधारी। होकर शिव पद भी पाऊं, चरणों में धोके हमारी। भवि पढ़े सुने यह गाथा, हो तत्व ज्ञान के धारी। निज सम नारी भगिनी सम, लघु सुता बड़ी महतारी। आत्मन ज्ञान आराधन से उपजे नहीं भाव विकारी। सारे ही जग में फैले ये शील धर्म सुखकारी। शील धर्म सुखकारी, शील धर्म सुखकारी।